तुम लोग आए तो इस वाली वीडियो के अंदर मैं आपको 2 वेबसाइट बताना है साउंड इफेक्ट, जिसमें आपको 1000 प्लस साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। तो फर्स्ट वेबसाइट का नाम है मिक्स इट। इसमें आपको 1000 प्लस साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएगा, जैसे ये वाली वेबसाइट भी बहुत अच्छी ठीक ठाक है। तभी हम बढ़ते हैं नेक्स्ट वेबसाइट की तरफ, नाम है माइंड। इसमें भी आपको 1000 प्लस साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएगा, जैसे कि ये वाला क्यों है ना अच्छा। अभी देखो क्यों है ना अच्छा। 2 वेबसाइट्स तो ये 2 वेबसाइट्स का नाम वापस से लिखा होगा, देख लो स्क्रीन पे। गुड बाय।